अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों आज मैं बना रही हूँ चिकन मैक्रोनी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। स्टेप नंबर 1 जिसमें मैं बना रही हूँ चिकन मसाला, जिसके लिए मैंने चिकन लिया है बोनलेस 3 पाव। अब मैं इसमें ऐड करूंगी स्पाइसेस, जिसमें है रेड चिल्ली पाउडर 1 टेबल स्पून, चिली फ्लेक्स 1 टेबल स्पून, टिक्का मसाला 1 टेबल स्पून। आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, पैकेट मसाला। 2 छोटे अदद दालचीनी के, छोटे साइज के। सॉल्ट 1 टेबल स्पून। टमाटर 1 प्याली चॉप किए हुए। जिंजर गार्लिक पेस्ट 2 टेबल स्पून। कुकिंग ऑयल 4 टेबल स्पून। और आप इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसको कवर करके धीमी आंच पर उस वक्त तक पकने देंगे जब तक टमाटर गल के पेस्ट ना बन जाए और चिकन आपका अच्छे तरीके से गल जाए। और फिर उसके बाद आप चिकन को ठंडा करके उसके छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे हाथों की मदद से। स्टेप नंबर 2, मैंने एक बड़ा बर्तन लिया है जिसमें मैंने डाला है पानी, और पानी को मैंने गर्म होने दिया। जब पानी से भाप आने लगी तो मैं इसमें डाल रही हूँ 3 टेबल स्पून सॉल्ट, 2 टेबल स्पून कुकिंग ऑयल। कुकिंग ऑयल डालने का फायदा ये होगा कि आपकी मैक्रोनी बहुत खिली हुई बनेगी और आपस में बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी। अब मैं इसमें डाल रही हूँ 2 पैकेट्स मैक्रोनी के। ये मैं आपको शेप दिखा रही हूँ, ये ट्विस्टेड मैक्रोनी है। आप मैक्रोनी की कोई भी शेप ले सकते हैं जो आपको पसंद हो। एक बार इसमें मैं चमचा चलाऊंगी और फिर इसको गलने तक, इसको पकने तक इसको मैं ऐसे ही छोड़ दूंगी और 10 से 15 मिनट में हमारी मैक्रोनी तैयार हो जाएगी। इस दौरान स्टेप नंबर 3 है, ये मैं बना रही हूँ चटनी, जिसके लिए मैंने लिए है 1 प्याली इमली का पानी, 1 टेबल स्पून साबुत जीरा, 8 से 10 साबुत गोल लाल मिर्च, 1 टीस्पून सॉल्ट और लहसुन के जवे 3 से 4 जिनको मैंने काट लिया है। इन तमाम चीजों को मैं डालूंगी मिक्सर में और बहुत अच्छे तरीके से पीसकर एक अच्छी सी स्मूथ सी चटनी तैयार कर लूंगी। ये चटनी बहुत जो है वो बहुत ज्यादा लजीज होती है, तीखी होती है और खट्टी होती है, और उन लोगों को बहुत मजा आने वाला है जो लोग तीखा खाना पसंद करते हैं, चटपटा खाना पसंद करते हैं। ये चटनी हम मैक्रोनी तैयार होने के बाद उसके ऊपर से शामिल करके सर्व करेंगे। दोस्तों आप ये देख सकते हैं कि चटनी बहुत अच्छी और स्मूथ सी तैयार हो चुकी है। ये ना तो बहुत ज्यादा गाढ़ी है और ना ही बहुत ज्यादा पतली है। स्टेप नंबर 4, इसमें हमने लिया है एक बड़ा सा पतीला जिसमें हम डालेंगे 1 चम्मच भर के कुकिंग ऑयल। चम्मच का साइज आप देख सकते हैं। अब इसमें डालेंगे हम सब्जियां, जिसमें शामिल हैं बंद गोभी 1 प्याला, साथ ही मैं इसमें डालूंगी 1 छोटा प्याला शिमला मिर्च का और 1 छोटा प्याला गाजर का। इनकी शेप भी आप देख सकते हैं। और इनकी सब्जियों की क्वांटिटी आपकी पसंद पर डिपेंड करता है। अगर आपको ज्यादा पसंद है तो आप ज्यादा सब्जियां डालें, और अगर आपको सब्जियां नहीं पसंद तो आप इसकी क्वांटिटी कम कर सकते हैं। अब 1 से 2 मिनट इसको फ्राई करेंगे और फिर अब मैं इसमें डालूंगी सॉल्ट 1 टेबल स्पून, काली मिर्च पाउडर 1 टेबल स्पून। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा हरा प्याज, स्प्रिंग अनियन, थोड़ा सा बचा लूंगी ताकि अच्छी सी गार्निशिंग हो सके बाद में। मिक्स करेंगे। अब इसमें मैं डालूंगी सोया सॉस 3 टेबल स्पून, चिल्ली सॉस 3 टेबल स्पून और सिरका भी 3 टेबल स्पून।
दोस्तों आप ये बात ध्यान में रखिएगा कि चूंकि हमने चटनी बनाई है जो कि हम मैक्रोनी तैयार होने के बाद उसके ऊपर डालकर सर्व करेंगे, तो इसलिए आपने मैक्रोनी जब तैयार करनी है तो उसमें मिर्चें कम रखनी है ताकि मिर्चें बैलेंस हो सके। ये ना हो कि आप मिर्चें जो है मैक्रोनी में भी इस कदर ज्यादा कर दें और फिर आप ऊपर से चटनी डालें तो वो मिर्चें जो है वो इस कदर ज्यादा हो जाएं कि कोई खा ही ना सके। तो आपने इस बात का ध्यान रखना है कि आपकी चटनी तीखी है और खट्टी भी है, तो इसलिए आपने इसमें मैक्रोनी में मिर्चें कम रखनी है। अब सब्जियों को तकरीबन 7 से 8 मिनट भून लेने के बाद उसमें डाल देना है चिकन। चिकन के आप देख सकते हैं कि मैंने पीसेस किस तरह से इसको तोड़ा है। कुछ पीसेस आपको बड़े नजर आ रहे हैं, कुछ छोटे नजर आ रहे हैं। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ मैक्रोनी, जिसका पानी मैंने फेंक दिया था, ड्रेन आउट कर दिया था, और फिर उसको आम पानी उसमें डाल के, जो नॉर्मल हमारा पानी होता है वो डालने के बाद उसको ठंडा किया और फिर उसमें 2 टेबल स्पून कुकिंग ऑयल डालकर उसको अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया। ये ऐसा करने से आपकी मैक्रोनी आपस में चिपकेगी नहीं, मिक्स नहीं होगी, चाहे वो आप कितनी ही देर उसको रखें और वो ठंडी भी हो जाएगी तब भी वो बिल्कुल एक दूसरे के साथ नहीं चिपकेगी। मैक्रोनी इसमें डालकर अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। अगर आप मेरे स्टेप को फॉलो करेंगे तो आपकी मैक्रोनी बहुत ही अच्छी बनेगी और बहुत खिली खिली बनेगी। अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और फिर इसको हम 5 से 6 मिनट के लिए दम पर रख देंगे। दम पर रखेंगे इसलिए ताकि ये गर्म हो जाए, क्योंकि मैक्रोनी को हमने पानी से ठंडा कर दिया था। गरम करेंगे अच्छे तरीके से कवर करके 5 से 6 मिनट बिल्कुल धीमी आंच पर आप इसको कवर करके रख देंगे। अब हम इसको कवर करके रख रहे हैं। अब ये जैसे ही 5 से 6 मिनट बाद मैं आपको इसको डिश आउट करके दिखाती हूँ। दोस्तों आप ये देख सकते हैं कि किस तरह गर्मा गर्म मजेदार मैक्रोनी तैयार हो गई है। इसके ऊपर डाल रहे हैं हम चटनी। दोस्तों उम्मीद है आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। दुआ में याद रखिएगा।